मछली उड़ के चली तो बस में चढ़ी तो सीट न मिली, जो सीट न मिली तो रोने लगी। बोली मैं तो मछली जल की रानी हूँ, जीवन मेरा पानी है। बस में आई हूँ तो ये कंडक्टर, तू क्यों नहीं करवाया सीट खाली। मछली उड़ी फिर बोली ये तितली, तुम आ जाओ मेरे पास। दोनों बैठे करते थोड़ी सी बात। मछली उड़े